हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका ग्रैनी चैप्टर 2 में। तो गाइस, पिछली वीडियो में मैं ग्रैनी के घर से एस्केप कर गया था। इस बार मैं ग्रैनी चैप्टर 2 में हूँ। तो दादा दादी के साथ एक मौज मस्ती होगी। तो मुझे उनके घर से निकलना, कुछ भी करके 5 दिन मिलेंगे मुझे, कुछ भी करके मुझे बाहर निकलना है। डर लग रहा है मुझे, क्योंकि इस बार दोनों है ना। पिछली बार एक ही थी, तो एक तो मैं ऐसे ही संभाल लूँगा। चलो देखते हैं क्या बनता है। ओ दादी, की हाल चाल। आपका ये सड़ा हुआ घर अभी तक ठीक नहीं हुआ? रिपेयर कराना चाहिए था ना आपको, क्योंकि मैं सेलिब्रिटी हूँ ना। वैसे पहले मैं थोड़ी सी सेटिंग चेंज कर लेता हूँ। चलो, पहले मुझे दादा दादी को नीचे बुलाना पड़ेगा। तो ये पहले मैं डोर ओपन करके इस लीवर को क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से आवाज़ होगी, मुझे यहाँ पे छुप जाना चाहिए। यहाँ पे छुप जाता हूँ मैं। गाइस, दादा दादी को डिस्ट्रैक्ट करके मैं ऊपर आ चुका हूँ यहाँ तक। और यहाँ पे ड्रॉर से यहाँ पे देखना पड़ेगा। वो मुझे स्टन गन मिल गई। स्टन गन से अब मैं उनको मार सकता हूँ। डोर ओपन किया मैंने। आजा बुढ़िया, आजा मेरे सामने। तू मुझे आवाज़ करनी पड़ेगी। मैंने कर दी शायद से, हाँ कर दी मैंने। दादी सामने आजा मेरे। ये आ गई। ये देख रही है बंदूक तेरे सिर में? ये लगा करंट, मजा आया। अब दादी की बारी। दादा तू सामने आजा मेरे, इस गोली से उड़ा दूंगा तुझे। ये ले, मुझे सिक्योरिटी की दे। ओ, ये क्या हुआ? ग्लिच हो गई। चलो कोई बात नहीं, सिक्योरिटी की दे मुझे। जी मैंने सिक्योरिटी डोर ओपन कर दिया। अभी यहाँ पे ड्रॉर है, यहाँ पे देखना पड़ेगा। यहाँ ये क्या है? डोर हैंडल। तो वो डोर हैंडल मेरे ख्याल से नीचे लगेगा, नीचे वाले मेन डोर पे। तो और यहाँ पे क्रोबार भी पड़ा हुआ है। पहले मैं ये डोर हैंडल लगाता हूँ वहाँ पे। ये लग गया डोर हैंडल। अब मुझे क्रोबार क्रोबार चाहिए होगा। क्रोबार पहले मैं चीज़ें देख लेता हूँ यहाँ पे। एक ड्रॉर यहाँ पे भी नहीं देखा मैंने। ओह, पैडलॉक की। चलो पैडलॉक की भी खोला था मैं नीचे से। ये लग गया पैडलॉक। अब मुझे थोड़ी सी और चीज़ें चाहिए। क्रोबार मेरे पास है, और एक कटिंग प्लेयर और हैंड व्हील चाहिए, जो पता नहीं कहाँ रखा हुआ है। ये बुड्ढा बूढ़ी है। यहाँ पे रेंच पड़ा हुआ है, यहाँ पे ये रेंच नहीं चाहिए मुझे। पहले मैं स्टन गन उठा लेता हूँ, वो शायद जिंदा हो गई। यहाँ पे अलमारी, यहाँ पे देख लेता हूँ। कुछ भी नहीं है यहाँ पे पड़ा हुआ। ये अच्छी चीज़ें मिलती नहीं है यहाँ पे। दादी यहीं पे आ गया? जिंदा हो गई तू या दादा? रोबा लेता हूँ। शायद आ रही है, पैरों की आवाज़ आ रही है मुझे। यहाँ पे गिर देता हूँ, यहाँ पे, यहाँ से आ जाएगी। स्टन गन उठा। दादी आ गई होगी। दादी आ गई क्या? वो कैसे? मैंने गोली मारी थी उसको। मैं स्टन गन से मारा था उसको। गाइस, कैसे मारा मैं, मुझे पता नहीं। ये आर पार हो गई गोली उसके। मरना चाहिए था ना उसको करंट क्यों नहीं लगा? डे 2 में आ गया मैं। तो कोई बात नहीं, अभी 3-4 दिन हो रहे हैं, मैं escape कर लूँगा ऐसे। एक पहले मुझे इनको नीचे लाना पड़ेगा, फिर से टाइम वेस्ट हो रहा है और कुछ नहीं। तो स्टन गन मैंने फिर से ले ली हुई है। मुझे
पिस्टन गन तो मिल गई, बस मुझे इनको मारना है। शायद आवाज़ की ही नहीं, की थी शायद। एक मिनट, इसको ड्रॉप करके देख लेता हूँ। ड्रॉप ड्रॉप नहीं हो रही है। मैंने आवाज़ की थी शायद, कर ड्रॉप करूँ उसको। अब आएगी दादी। भागी भागी, वो आ गई। दादी 4 बाल ले रही है तू, वो भी झड़ जाएंगे इस करंट से। और दादा आएंगे हमारे छड़ी लेके। दादा को तो सुनाई भी नहीं देता ऐसे कुछ भी, बस क्या पता वो लिख के आ गया होगा ग्रैनीज मर गई 2 मिनट के लिए। अब दादा आएंगे हमारे। दादाजी बुड्ढे आजा, मर जा तू। कहाँ पर मर गया बुड्ढा? बुड्ढे हाँ ये आ गया, ये ले। तो इसको यहाँ मैं क्रोबा ले जाता हूँ यहाँ से। वहाँ पे एक साइड साइड बाथरूम के पास एक डब्बा मिला मुझे, खोलते हैं इसको। यहाँ से कटिंग प्लाई मिल गया, चलो बहुत बढ़िया। एक मिनट, सब कुछ मिल गया मुझे शायद से। नहीं, हैंड व्हील चाहिए मुझे अभी भी। यहाँ से मैं करंट को काट देता हूँ। मैं ये क्रोबार उठाता हूँ यहाँ से, और नीचे से वो हट्टे तोड़ देता हूँ वहाँ से। ये गया 2 लोग, ये नीचे से तो ये दोनों भी हटा दिए, ये भी हटा दिया। और मुझे चाहिए हैंड व्हील, वो कहाँ होगा? ये क्या, पता नहीं क्या था, शायद हेलीकॉप्टर की थी शायद। तो अभी मुझे चाहिए हैंड व्हील, बस वही मेरा एक लॉग बचा हुआ है, बाकी सब कुछ हो गया। शायद से ऊपर होना चाहिए, चढ़ जाओ ऊपर। शायद यहाँ तो हाँ मिल गया। तो गाइस मुझे मिल चुका है यहाँ पे, बहुत बढ़िया है। यहाँ पे बहुत अच्छा काम हो गया, मैं जल्दी से कर देता हूँ, बहुत जल्दी स्कैप हो गया ना यार। तो गाइस वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करना। दादा दादी को तो ऐसे ही फेल दिया मैंने। यहाँ पे मैं वहाँ पे जाते हैं, ये कहाँ है वो, मैं ये लगा दिया। तो वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक, मैं स्पिन करना भूल गया। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं आता तो सब्सक्राइब भी कर देना। ऐसे और नए कंटेंट के लिए थोड़ा सब्सक्राइब करो यार, सपोर्ट करो गाइस। दादा दादा बाय बाय, आपके घर से भाग गया फिर से। दादी की तरह घर से पिछली बार भाग गया था, इस बार दादा तेरे घर से भागू मैं। ये देखो दोनों कैसे देख रहे हैं। बाय बाय। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर देना। मैं से मिलता हूँ।